सोची नहीं थी आज तो पल्सर से ऑफरोडिंग करके जाना पड़ेगा यहाँ पे। तो आज देवनारायण जयंती थी और मैं मोइनिस के साथ गया था। मैं गया था आज मोइनिस के साथ चमचरवाते काले घोड़े को लेकर देवनारायण भगवान के मंदिर पर। लेकिन यहाँ को रोड असो निकला गो खबर वाला और यहाँ पर छो भी एक ही रोड। तो फिर माना भी कर लिया आज पल्सर से ऑफरोडिंग और थोड़ी देर में मैं पहुंच गया देवनारायण भगवान का मंदिर पर। जो मंदिर तो मोइनिस का घर का पास ही थे, लेकिन माँ दोनों आज यहाँ पर पहली बार आया था। तो पहली बार गया था तो पहली माने देख लो पूरा मंदिर ही बढ़िया से। पहली के बाद जो माने देवनारायण भगवान का ढोग और यहाँ पर मंदिर भी बढ़िया से सजा मिले। जो मैंने तो कर लिया देवनारायण भगवान का दर्शन अब भी कर लियो। फिर दर्शन कर बाद में निकल गया माँ का घर पर, लेकिन फिर वापस ऑफ रोडिंग कर जानी पड़ेगा यहाँ से। और जुलूस भी निकला को देवनारायण भगवान को बताऊंगा नया ब्लॉग में। चाहता है लाइक करो और चैनल सब्सक्राइब करो।